बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, हम आपकी खिदमत में प्रोग्राम हम और हमारी सेहत लेकर हाजिर हैं और आज हमारी इस मजलिस का मौजू है खराटों का कामयाब होम्यो इलाज। उसके लिए अज्जाए नुस्खा ये हैं: लेमना माइनर, हाइपोजेनियम, ट्यूक्रम मारम। ये तमाम अद्वियात यानी तीनों अद्वियात इस ताकत में लिक्विड फार्म में 20 ml किसी होम्योपैथिक स्टोर से एक ही शीशी में बनवा लें और 100 ग्राम होम्योपैथिक गोलियां ले लें। डिस्केट्स या ग्लोबुल उनके ऊपर छिड़क कर रख लें। 5-7 दाने दिन में 3 दफ़ा अरसा तक इस्तेमाल करें और बलगम व रेशा पैदा करने वाली ग़िज़ाओं से परहेज़ करें। रात का खाना बहुत कम हल्का खाएं और बखूबी टहल कर खाने को हज़म करके फिर सोएं। जब इन बातों पर अमल ना होगा तो फ़ायदा भी नहीं होगा।